क्या आपने कभी दुनिया की सबसे महंगी कॉफी पी है? आखिर कितनी है इस कॉफी की कीमत? तो चलिए दोस्तों जानते हैं। गूगल की स्पीड से मात्र 10 सेकंड में आपको जानकर हैरानी होगी कि दुनिया की सबसे महंगी कॉफी चिड़िया के एक्सक्रीटरी वेस्ट यानी पॉटी से बनती है। इस चिड़िया का नाम है जाकू और इस अनोखी कॉफी का नाम है जाकू बर्ड कॉफी। यह कॉफी चिड़िया के मल में प्रेजेंट कॉफी बीन्स को प्रोसेस करके बनाई जाती है। इस कॉफी की कीमत इतनी ज्यादा है कि इसकी कीमत में आईफोन का टॉप मॉडल खरीद सके हैं। क्या आपने ऐसी कभी कॉफी के बारे में सुना है? कमेंट करिए और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिए।